अब नबी पाक पाकम की जिंदगी को हमने यानी नबी पाक से मोहब्बत आपका एहतराम हमें बिल्कुल ये मालूम है कि आप अल्लाह के रसूल आप आखिरी नबी आपका मुकाम बहुत ऊपर है लेकिन नईम सिद्दी साहब ने मोहसिन इंसानियत में ये बात लिखी है कि नबी पाक की जिंदगी की जो ब्यूटी है यानी हम ये कहते हैं हम ये साबित करने की कोशिश कर रहे होते हैं कि आपकी सारी जिंदगी मेरेकल थी मोजुजात थी और आपकी पूरी ज़िंदगी मेटाफिजिकल पावर्स जो अल्लाह ने आपको दे दी थी उसकी बुनियाद पर आपकी पूरी ज़िंदगी थी हालांकि ये डिसक्रेडिट करती है उस पूरी कुर्बानी को उस पूरे किरदार को जो नबी पाक पाकलम ने एज ए ह्यूमन इस दुनिया के अंदर हमारे लिए मिसाल के तौर पर छोड़ा है नईम सिद्दीक साहब ये लिखते हैं कि नबी पाकलम की ज़िंदगी की ब्यूटी ही है कि हमारे लिए जो रोल मॉडल हैं एट ह्यूमन लेवल एक इंसान की सतह के ऊपर इसलिए कि जब आप किसी को ये कहें कि उसे मेटाफिजिकल पावर सारी मिली हुई थी और सारे मेरे थे से शैतान हमारे दिलों में ये बात डालता है कि भाई मैं तो ये कर ही नहीं सकता इसीलिए मनाजर हसन गिलानी साहब ने ये बात देखी सीरत की किताबों में कि अल्लाह सुबहाना तआला ने यह बात मेक श्योर की कि नबी पाक जिंदगी जो आखिरी नमूना है रोल मॉडल है रहती दुनिया तक के लिए उसकी वो मिसालें लोगों के सामने पेश की जाए कि जो एक आम इंसान के लिए करना भी मुमकिन हो सके अगर वो कोशिश करे तो इसलिए वो कहते हैं कि ताइफ तक ताइफ के सफर तक अल्लाह सुबह तक बर रास्त नबी पाक की कोई मदद नहीं की ताकि आपके रोल मॉडल में हर इंसान को एक नमूना नजर आए और वो महसूस करे कि हाँ ये काम मैं कर सकता हूं एट ए ह्यूमन लेवल और यही आपकी ज़िंदगी ये सबसे बड़ी ब्यूटी है जिसे हम कंप्रोमाइज करने की कोशिश करते हैं ये साबित करने के लिए करते हुए कि नहीं आपकी तो हर ज़िंदगी हर चीज़ मुआवजा थी और मेटाफिज़िकल पावर्स की बुनियाद के ऊपर थी ये हमने ज्यादती की नबी पाकसम की ज़िंदगी में हमारे लिए सबसे बड़ा नमूना है और इसलिए मैं एक जुमला आपके साथ यहाँ शेयर करूँगा कि नबी पाकसलम ये आम मशहूर लोगों की तरह और हिरो की तरह और सूफियों की तरह और कोई बड़े बड़े लीडर्स की तरह और फेमस लोगों की तरह के एक आम इंसान नहीं है आपका रुतबा इन सब से बहुत बुलंद है इसलिए मैं ये बात कहता हूं कि ही इज नॉट मियरली ए सेलिब्रिटी अ फेमस हीरो सूफी ही इम ए यूनिक एंड प्रोफाउंड रोल दैट ट्रांसेंड्स दीज लेबल्स बियॉन्ड एनी हीरो बियॉन्ड एनी लीडर बियॉन्ड एनी फेमस पर्सन लेकिन आपकी जिंदगी में मेरे और आपके लिए जो लिंक बनना चाहिए वो नबी पाक का रोल एज ए रोल मॉडल एट ह्यूमन लेवल इंसान की सतह पर जो आपने इसीलिए आप देखें पूरी जिंदगी में अल्लाह ने आप ससलम को तमाम मरहल से गुजारा कि जिससे एक इंसान गुजर सकता था आपने ऑप्शनल गुर्बत का रास्ता अख्तियार किया आपके लिए हर चीज़ फ्राह्म हो सकती थी ताकि गरीब से गरीब तर आदमी भी ये न कह सके कि मैं अल्लाह के रसूल की चीज़ों पर अमल नहीं कर सकता आपने पेन भी देखा आपने सफरिंग भी देखी आपने अपनी औलाद की मौत भी देखी आपने अपने जख्म भी देखे यानी आपने ज़िंदगी में हर वो चीज़ एक्सपीरियंस की जो एक आम इंसान अपनी ज़िंदगी में कर सकता है इन सारी चीज़ों को जब आप एट ह्यूमन लेवल देखते हैं तो फिर आप उसको एक्नॉलेज करते हैं आप उसको अप्रिशिएट करते हैं और फिर उसमें आपके लिए अम्बली नमूना आपको नज़र आता है